And on to our second debate tonight. Media personnel on duty were pushed, shoved and allegedly injured by the security guards of Akhilesh Yadav, Samajwadi Party chief. Watch the images playing out. Journalists who claim that they faced the wrath of Akhilesh Yadav's security detail. He was angry, allegedly, over the questions that were being asked of him. Soon after, when the journalists questioned the behavior of the security men, Akhilesh Yadav on camera says, "Hamara hai, to kya?" In fact, there are now several of the media personnel present there who have testified on record to being pushed around and physically manhandled. However, the Samajwadi Party says that this was a result of unruly behavior by the media present. They got very close to Akhilesh. There was a possible security threat, and it was only the security men making sure that there was no breach in the security of Akhilesh Yadav. Listen in to what the people who were at the receiving end have to say. धक्का मुक्की होने लगी तो मैंने अखिलेश जी से आपत्ति की, अखिलेश जी ये गलत है, आपके सामने पत्रकारों के साथ मारपीट हो रही है। कुछ पत्रकारों ने और भी कुछ कहा तो अखिलेश जी ने कहा हाँ मारा, मतलब जाइए आप यहाँ से। उन्होंने अपने जो गार्ड थे उनको इशारा किया और उनके इशारा पाते ही गार्डों ने हमारे पत्रकार साथियों को बुरी तरह दौड़ा दौड़ा के मारा। और जब वो इरिटेट हुए तो उन्होंने क्या करा कि उनके जो सुरक्षाकर्मी थे उन लोगों ने जो मीडिया कर्मियों को धक्का दे दिया। बस उसी मोमेंट में वो बहुत एकदम से हाइपर हो गए और उन लोगों ने एकदम से पूरी तरीके से जितने भी मीडिया कर्मी थे उन सबको धकेलना स्टार्ट कर दिया। You're watching the News Hour at 10, debate number 2 on Times Now, Super Prime Time. All right, Guru Prakash, national spokesperson of the BJP, continues with us. We are joined by Vivek Sella, spokesperson of Samajwadi Party. क्या इसको आप जस्टिफाई कर सकते हैं विवेक जी? Padmaja, I would just say it was a prompt and appropriate action taken by the CRPF Jawan who was deployed in the security as a security personnel of Akhilesh Yadav ji's security. We should also talk about the journalists who have, matlab, after the press conference was over and Akhilesh ji had given all the answers to the media, the man seen in the blue shirt tried to enter the security circle forcefully. And we should also talk about the man, the Samajwadi man on the extreme left of the video that I saw in the white shirt with specs. He tried to cool down everyone. The man even folded his hands and tried to calm down the media personnel who were getting very ferocious. It was such a foolish comedy, I can say, or something it's something very deceptive, dangerously deceptive. The man fell unconscious as if he was in coma. And their colleagues started shouting, "Ambulance, ambulance, ambulance." And within few seconds, the man got up and tried to breach the security once again. Do you know the reality of this man? This man in the blue shirt has been charged under section 323, 504 and 307, that is attempt to murder. These are severe criminal charges, the man in the blue shirt. Why do media houses employ such goons who come and take the interviews? That's not done. And it was just a breach of the security, and the CRPF Jawan that was deployed to protect the VIP or the national president of our party, he did his job, that is all, nothing more than that. Okay, Guru Prakash, the security did what it had to do. Why make it into an issue? Padmaja ji, we must understand that in public life, we must exercise restraint and patience. And anyone who is in public life faces this type of similar situation on an everyday basis. But the sheer arrogance of Mr. Yadav when he says, "Haan mara hai to kya hua?" What does it say about him? I'm surprised. But I shouldn't be surprised. Because the patriarch of Samajwadi Party, when he says, "Ladke hain, ladko se galti ho jati hai," we still remember that. And I know, I sympathize with Vivek ji, who is a respectable man, to defend such a political party of which hooliganism is a permanent feature. Just imagine the attitude and the approach of Samajwadi Party when they were in power. It is beyond my imagination. It is beyond my comprehension.
whosoever that man was, does it give you the right to hit him? Hmm. Are we living in a democracy? Are we not? बताइए विवेक जी, this is something which is seriously the Samajwadi Party must do some serious introspection. And this, at that time, may I point out? You have a bird's eye view of the entire incident, the antecedents of this man. Now, at that time, a man had been assaulted. Instead of saying, ठीक है, मैं देखूंगा क्या हुआ, हो सकता है गलती हो गई, मैं जांच करूंगा. The first reaction was, हमारा है तो. Is this the reaction you expect when somebody has been hurt? Right. Padmaja ji, please get your facts right. First word that came out from his mouth was, jaiye aap. Have you seen that video? I've seen it 10 dozens of times. First reaction was, jaiye aap. And I definitely agree with Mr. Guru Prakash. In Uttar Pradesh, we are not living in a democracy. Let's talk about UP itself. Brijesh Pathak, cabinet minister. Jaiye aap, jaiye aap is the reaction which is empathetic. अगर किसी को चोट लगी है तो आप कहेंगे जाइए, और वो एम्पैथी है. मैम, चोट लोग तो चिल्ला रहे हैं, कह रहे हैं आप धक्का मार रहे हैं, और ये words. एक आदमी की बात नहीं है विवेक जी. ओके, नाउ लेट्स गेट सीरियस. ये एक आदमी की बात नहीं है, वहां पर कम से कम 3-4 पत्रकार हैं जिन्होंने यही बात कही है कि हम जब सवाल पूछने लगे तो हमको धक्का मारा. या तो आप कह रहे हैं कि ये सारे के सारे गुंडे हैं, या सारे पत्रकार बीजेपी के एजेंट है, क्योंकि ये भी बोला गया था कि चलो बीजेपी के लिए काम मत करो, जाइए. मुझे बोलने दीजिए ना मैम. बीजेपी के लिए काम मत कीजिए, ये बोला गया था. सुन लिया पद्मजा जी, बिल्कुल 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 बिल्कुल. मैंने आपको पहले बोला, पहले ही मैंने आपको बोला, द प्रेस कॉन्फ्रेंस दैट वॉज फॉर अबाउट 25 to 30 minutes गॉट ओवर. इट वॉज ओवर, वो खत्म हो चुकी थी. प्रेस कॉन्फ्रेंस गॉट ओवर. एंड लेट्स टॉक अबाउट यूपी. अब कैबिनेट मिनिस्टर ब्रिजेश पाठक इन योगी आदित्यनाथ गवर्नमेंट, तो सवाल खत्म हो गए. उसके आगे निकलो, करने दीजिए ना. और अगर किसी को लगी है तो मैं बता रहा हूं ना, भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है उत्तर प्रदेश में. मैम, उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है. इफ यू वॉन्ट टू लिसन, लेट मी टेल यू. इफ यू डोंट वॉन्ट टू लिसन, यू कीप. तो आप भी कहेंगे जाइए आप. इधर यू लिसन टू मी और यू आर्गू विथ मी. इफ उस समय मैम आपको कितनी बार बोलूं, दैट मैन वॉज नॉट हर्ट एट दैट टाइम व्हेन ही सेड ही वॉज ट्राइंग टू गेट इनसाइड द ही वॉज गेट सो दैट वन मैन वॉज ट्राइंग टू गेट इनसाइड. आई विल प्ले फॉर यू सर द टेस्टिमनीज ऑफ अदर पीपल. डिड यू सी आइदर यू आर सेइंग, एक सेकंड, आप इन लोगों की बात सुनिए. एक आदमी आप कह रहे हैं कि वो गुंडा है, उस पे केसेस हैं, वो बदतमीज है, वो अंदर घुस रहा था, वो सिक्योरिटी थ्रेट था. अकॉर्डिंग टू यू पद्मजा, दे आर सेइंग द गॉस्पल ट्रूथ. दे आर नॉट अकॉर्डिंग टू मी. यू वांट टू लिसन टू मी. आप मेरे को बताएं, आई वांट यू टू टेक अ लुक एट दीज पीपल. वन मैन यू हैव सेड इज कंप्लीटली डिस्क्रेडिटेड. लेट्स लिसन टू अनदर मैन. आप इनकी भी हिस्ट्री बता दीजिए. मे बी वी आर रॉन्ग. Maybe all of these people are criminal elements according to you. आप इनकी भी history बता दीजिए, क्योंकि ये भी कह रहे हैं कि ये पिटे. Let's listen to another person that we spoke to. Let's listen. आप time तो दीजिए ना. आप बताइए ना. आप इनकी बात सुनिए, फिर बताइए कि इन्होंने क्या गलत किया. चलिए सुनते हैं. भारतीय जनता पार्टी धक्का मुक्की होने लगी तो मैंने अखिलेश जी से आपत्ति की. अखिलेश जी, ये गलत है. आपके सामने पत्रकारों के साथ मारपीट हो रही है. कुछ पत्रकारों ने और भी कुछ कहा तो अखिलेश जी ने कहा, हाँ मारा, मतलब जाइए आप यहाँ से. उन्होंने अपने जो गार्ड थे उनको इशारा किया, और उनके इशारा पाते ही गार्डों ने हमारे पत्रकार साथियों को बुरी तरह दौड़ा दौड़ा के मारा. और जब वो इरिटेट हुए तो उन्होंने क्या करा कि उनके जो सुरक्षा कर्मी थे उन लोगों ने जो मीडिया कर्मियों को धक्का दे दिया. बस उसी मोमेंट में वो बहुत एकदम से हाइपर हो गए, और उन लोगों ने एकदम से पूरी तरीके से जितने भी मीडिया कर्मी थे उन सबको धकेलना स्टार्ट कर दिया. बताइए विवेक जी, संदीप सिंह कहते हैं कि जब वो इरिटेट होने लगे उन्होंने अपने सुरक्षा कर्मियों को इशारा किया और उन्होंने हमें दौड़ा दौड़ा के पीटा. ओ, दौड़ा दौड़ा के पीटा. वो कोई फुटबॉल की फील्ड थी क्या मैम कि दौड़ा दौड़ा के पीटा गया? वो फुटबॉल की फील्ड थी या क्रिकेट का फील्ड था? वो एक हॉल था जिसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही थी, उसमें दौड़ा दौड़ा के पीटा गया. वाह, बड़ी अच्छी बात कह दी मैम आपने पद्मजा जी, बहुत बढ़िया. जो लोग द पीपल हु आर चार्ज फॉर 323504 एंड 30307 ऑफ क्रिमिनल चार्जेस, व्हिच वन ऑफ दीस पीपल सर, आई एम गिविंग यू नेम्स, फरीद शमसी, संदीप सिंह, अवधेश प्रचार, आर ऑल ऑफ देम. यस, आई एम टॉकिंग अबाउट फरीद शमसी. आई एम टॉकिंग अबाउट फरीद शमसी, द मैन हु वाज इन द ब्लू शर्ट. आई एम टॉकिंग अबाउट फरीद शमसी. आई एम टॉकिंग अबाउट संदीप सिंह, जिनकी बात मैंने आपको सुनाई वो संदीप सिंह.
उनको भी बोल दीजिए, वो भी गुंडे हैं। तो क्या उनको किसी ने हाथ लगाया? उनको किसी ने हाथ लगाया? वो कह रहे हैं दौड़ा दौड़ा के पीटा। आप कह रहे हैं, आप पूछ रहे हैं, फुटबॉल फील्ड थी क्या पद्मनाभ जी? सर अब कैसी कैसी आर्गुमेंट कर रहे हैं? फुटबॉल की फील्ड थी, आपको भी पता है, आपकी क्रिकेट का फील्ड थी जहां दौड़ा दौड़ा के पीटा गया। ओके, सो बेसिकली वो भी झूठ बोल रहे हैं गुरु प्रकाश। एंड यू आर नॉट लेटिंग मी स्पीक अबाउट व्हाट इज द सिचुएशन इन यूपी। You are not letting me speak what the situation is in UP is. Vivek ji, don't act like a spokesperson of the Bharatiya Janata Party. This is not okay. जिसका सवाल आपको अच्छा नहीं लगता है, आप या तो उसको बोल देते हैं चलो बीजेपी का काम मत करो, या वो अलग करते हैं कि उनको धक्के मारे जाते हैं, या बोले आगे बढ़ो। ऐसे तो नहीं चलेगा ना सर, आपको भी पता है कि यहाँ पर मुद्दा क्या है। एक आदमी जिसने कंप्लेंट की उसको आपने बोल दिया वो गुंडा है। मैं दूसरे आदमी की बात सुना रही हूँ, आप उस पर हंस रहे हैं, कह रहे फुटबॉल टीम लगता कि दौड़ा दौड़ा के पीटेंगे। कोई तरीका है क्या? ये तो लोग देख रहे हैं ना कि आप जिस तरीके से बात कर रहे हैं, इट इज नॉट नाइस। मैं आप क्या कहूँ, ये अच्छा नहीं लग रहा है जिस तरीके से आप हंस करके बोल रहे हैं कि फुटबॉल फील्ड में कोई दौड़ा दौड़ा के पीटेगा। दे आर बीइंग मर्डर्ड इन यूपी। व्हाट आर यू टॉकिंग? यू आर नॉट लेटिंग मी स्पीक। Okay, just quickly respond to this, then we talk about the law ratification in Uttar Pradesh, which is the more grave concern. So the odd beating up of people is okay. Yes, Guru Prakash. मुझे चिंता होती है, मुझे चिंता ये होती है ना कि आप लोग जिस गति से सर्टिफिकेट बांट रहे हैं ना भारतीय जनता पार्टी का होने का, ये सर्टिफिकेट खत्म हो जाएगा आपका। 135 करोड़ लोग जो है भारत के, वो सभी भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं क्या? देखिए, आपको समझना चाहिए, थोड़ा आत्ममंथन करना चाहिए। ये सर्टिफिकेट बांटने की जो एजेंसी आप लोगों ने खोल के रखी है ना, ये उचित नहीं है। लोकतांत्रिक देश है, लोकतंत्र के माध्यम से हम लोग यहाँ बैठे हैं, चर्चा कर रहे हैं। आप अपना पक्ष रख रहे हैं, मैं अपना पक्ष रख रहा हूँ। आज मायावती जी का जो गेस्ट हाउस का कांड हुआ था, हम सबको याद नहीं है क्या? कब तक आप बचिएगा? देखिए, जिस पार्टी का मुखिया ही ये कहता है कि लड़के हैं लड़कों से गलती हो जाती है, आपको लगता है ये इरेज हो जाएगा? डिलीट बटन दबाया और देश भूल जाएगा इस बात को? देश नहीं भूलने वाला है। मैं आपसे बस इतना आग्रह कर रहा हूं कि थोड़ा आत्ममंथन करने की आवश्यकता है। हम लोग राजनीति करें, लोकतंत्र है, आप अपनी बात करिए, हम चुनाव में सामना करें। लेकिन इस प्रकार सिर्फ इस बात के आधार पे कि भाई ये व्यक्ति हमसे ऐसे सवाल पूछ रहा है जिसका जवाब हमारे पास नहीं, हम इसको पीट देंगे? ये अधिकार आपको किसने दिया है? हम लोकतंत्र में रहते हैं सर, यहाँ न्यायपालिका है, जुडिशियल प्रोसेस है, आपको अधिकार कौन देता है? ये कोर्ट को तय करने दीजिए ना। आप उसके ऊपर लांछन लगा रहे हैं, उसके ऊपर यदि कोई आरोप सिद्ध होता है वो कोर्ट तय करेगा, न्यायपालिका तय करेगी। और आप बेशक अगर कोई भी आपका सिक्योरिटी ब्रीच करे, कतई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो हमारे पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उनके खिलाफ सख्त एक्शन होना चाहिए, पर वो एक्शन पुलिस लेगा। विवेक सलास बताइए। मैम देखिए, मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ, आप लोग मेरी बात ही नहीं सुन रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म हो गई थी, वहाँ सवाल का बात ही नहीं था। आधा घंटा हो गया था, इट वाज मोर देन हाफ एन आवर, द ड्यूरेशन ऑफ द प्रेस कॉन्फ्रेंस वाज मोर देन हाफ एन आवर, द क्वेश्चंस वर ओवर। आई डोंट नो व्हाई दिस मैन वांटेड टू ब्रीच द सिक्योरिटी ऑफ अखिलेश यादव जी। आई डोंट नो, दिस मैन विल बी एबल टू टेल यू व्हाई, बिकॉज द प्रेस कॉन्फ्रेंस वॉज लिटरली ओवर। And talk about BJP, what the BJP is doing. Shambhu Kumar Singh, he was a journalist, minister in Yogi Adityanath's government, Mr. Brijesh Pathak, he slapped him and broke his camera. Kanpur Vikru case, journalist from Hindi Khabar was brutally beaten by BJP activists, and not even a FIR was launched due to political pressure. Pawan Jaiswal, Mirzapur, FIR launched for exposing corruption dealt by the BJP government in midday meal for innocent children. And he was behind the bar. 13 June, Supriya Sharma exposed the village adopted by the Prime Minister himself in Varanasi. She showed the miserable condition of the village. What happened? FIR was launched. She was behind bars. Balia. No, she Vikram was not Gushi, behind bars. Remember, she was not behind bars. That's factually incorrect. She was not behind bars, sir. अब आप अब तो आप गलत गलत बयानी भी कर रहे हैं. She was not behind bars. Anyhow. If we go down that road, the list will be very, very long. My simple point was कि अगर कोई गलत करता है, and I'm saying including in this case, अगर गलत हुआ है, अगर किसी ने सिक्योरिटी ब्रीच की है, आप बेशक उसके ऊपर अटेम्प्ट का मर्डर केस करते, उसको जेल भिजवाते, पर आप उसको पीट करके ये नहीं कह सकते कि हमारे सवाल खत्म हो गए थे, वो घुसने की कोशिश कर रहा था, हमने पीट दिया तो क्या?
दैट इज द सिंपल पॉइंट. आई विल लीव इट एट दैट. उससे बेहतर तो जनता जनार्दन सब जानती ही है. दे आर बेटर जजेस. थैंक यू वेरी मच बोथ जेंटलमैन फॉर हैविंग जॉइन मी ऑन द न्यूज़ आवर एजेंडा. आई विल सी यू नेक्स्ट फ्रॉम द इलेक्शन ट्रेल ऑफ वेस्ट बंगाल. थैंक्स फॉर वॉचिंग.